सैमसंग स्प्लिट एसी में C416 का जो एरर है वो किस वजह से शो करता है दोस्तों। ये सैमसंग का विंड फ्री मॉडल एसी है, इसमें प्रॉब्लम आ रहा है, कूलिंग नहीं कर रहा है और ये जब भी चलता है उसके बाद ये थोड़ी देर बाद ये C416 का जो एरर है वो शो कर देता है। तो इसमें कौन सा पार्ट ख़राब है या फिर क्या प्रॉब्लम है, इस पर मैंने अलग से एक फुल वीडियो बनाई है, उसे मैं अपलोड कर दूंगा। तो उसमें आपको इसका फुल सोल्यूशन मिल जाएगा। बाकी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।